इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है एमआर कंपनी का एम्पलीफायर, ये सीडी कैसेट वाला है। इसमें प्रॉब्लम था कि इसका आवाज़ जो है सही से नहीं आ रहा था, आवाज़ फट फट के आ रहा था। मैंने इसको रिपेयर कर दिया है। मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या क्या ख़राब था, मैंने क्या क्या चेंज किया है। इसके पीछे का जो ट्रांजिस्टर है वो बिल्कुल सही था, मैंने सब चेक किया है। ये ट्रांजिस्टर जो है बहुत हीट हो रहे थे लेकिन ख़राब नहीं था। इसका जो आप ये ट्रांसफार्मर देख रहे हैं जो इसके बोर्ड में लगा है, ये ट्रांसफार्मर जो है काम नहीं कर रहा था, उसको सप्लाई नहीं मिल रहा था। इसका प्रीसेट भी ख़राब था, मैंने इसको चेंज करके देखा लेकिन प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हुआ था। देख सकते हैं ट्रांसफार्मर के पास एक छोटा सा ट्रांजिस्टर लगा है। ये ट्रांजिस्टर जो है काम नहीं कर रहा था। उस ट्रांजिस्टर को चलाने के लिए कम से कम 8 वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, जो कि वहाँ पे नहीं आ रहा था। आप ये कंडेंसर देख रहे हैं, ये कैपेसिटर जो है ख़राब था, ओपन हो गया था, जिसके वजह से ये ट्रांजिस्टर को सप्लाई नहीं मिल रहा था और ये ट्रांसफार्मर जो है काम नहीं कर रहा था। ये ट्रांसफार्मर काम नहीं कर रहा था तो आवाज़ जो है फट फट के आ रहा था, बहुत स्लो आ रहा था। मैंने उसको चेंज किया है, अब ये एम्पलीफायर बिल्कुल सही हो गया है। इसका ड्राइवर बोर्ड और इसका माइक बोर्ड दोनों एक ही में है, तो रिपेयर करना थोड़ा मुश्किल था। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जीनर भी शॉर्ट था, मैंने उसको भी चेंज किया है। बस इस एम्पलीफायर में इतना ही प्रॉब्लम हुआ था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।